मैं एक ऐसी जगह आई हूँ जहाँ पे सारी चीजें भूतिया हैं। मैंने आपको ये भूतिया एरोप्लेन तो पहले ही दिखा दिए थे। अब बारी है यहाँ का भूतिया कमरा दिखाने की, लेकिन उसके लिए मैं बहुत ज्यादा डर रही हूँ। लेकिन जैसे तैसे मैंने फैसला किया कि मैं इस भूतिया कमरे के अंदर जाऊंगी, और जैसे ही मैंने अंदर झांक कर देखा तो यहाँ बहुत अजीब अजीब सी पेंटिंग्स थी और बीच में कुछ राख पड़ी थी, मानो किसी ने यहाँ पे बैठ के टोना टोटका किया हो। मेरी अंदर जाने की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही थी। मैंने बाहर से ही सब अपने फोन में रिकॉर्ड कर लिया। मुझे समझ नहीं आ रहा था ये सब पेंटिंग्स यहाँ किसने करी। तभी अंदर से पायल की आवाज आने लगी। आगे जो हुआ वो बहुत ही भयानक था। उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब करो, मैं अगले पार्ट में दिखाऊंगी।